गेमिंग पीसी का मतलब मन में क्या आता है हमारे मन में? गेमिंग करना, वीडियो एडिट करना और बहुत कुछ। लेकिन आज की वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं 14K में फुल सेटअप बिल्ड के साथ। जी हाँ गाइस, इसके साथ आपको 75 हर्ट्ज का गेमिंग मॉनिटर भी देखने को मिल जाएगा और एक 6 कोर 62 का CPU भी देखने को मिल जाएगा, वो भी 12 जनरेशन के साथ। 16 GB की रैम भी आपको देखने को मिल जाएगी इस CPU के ऊपर और इसके साथ आप बहुत कुछ कर सकते हो। आपको गेमिंग भी खेलनी है, वीडियो एडिट भी करनी है, आपको बहुत कुछ करने का, आपको वेबसाइट पे विजिट करने का, आपको ब्राउजिंग करनी है और भी बहुत कुछ करने का है। लेकिन बात की जाए फर्स्ट कंपोनेंट के बारे में, जो सब कराने के कैपेबल है, Core i5-12400 जो प्रॉपर APU होने वाला है, ठीक है। बिना ग्राफिक कार्ड के इसके साथ आराम से गेमिंग कर सकते हो और बहुत कुछ कर सकते हो, जैसे कि वेबसाइट ओपन करना। सरकार ने बैन लगा दिया है तो भी वेबसाइट चालू होती है, आप देख सकते हो, वो भी आराम से चलेगी स्मूथ फुल HD। और बताओ गेमिंग पीसी का मतलब क्या? प्रॉपर गेमिंग करा देगा ये वाला पीसी। आराम से GTA 5 खेलनी है, वैलोरेंट खेलनी है और गॉड ऑफ वॉर खेलनी है 2018 वाली, आराम से खिला देगा। यहाँ पे बात की जाए वीडियो एडिटिंग के बारे में, पिक्सआर्ट चलाना चाहते हो, प्रीमियम प्रो चलाना चाहते हो, डाविंची रिजॉल्व चलाना चाहते हो, सब कुछ चला देगा आराम से इजीली। बात की जाए इसके प्राइसिंग के बारे में, प्राइसिंग इसकी मार्केट में बहुत अच्छी रखी गई है। कुछ आपको 16,500 से लेकर 17,000 रुपये तक आपको देखने को मिल सकता है। ये कोर i5-12400 12 जनरेशन सपोर्ट करता है बॉस। रिजल्ट और वेबसाइट के मज़े दोनों बहुत अच्छे देगा। चलिए बढ़ते हैं आगे। बात की जाए गेमिंग मॉनिटर के बारे में, गेमिंग मॉनिटर यहाँ पे मैं जो आपको सजेस्ट करूँगा, एसर कंपनी का उनका 75 हर्ट्ज का ये वाला मॉनिटर, जो बहुत लुक वाइज बहुत सेक्सी होने वाला है। प्रॉपर गेमिंग की आपको मज़े आराम से करा देगा। 21.5 इंच के साथ आता है। डिस्प्ले थोड़ा बड़ा है, आपसे तो बड़ा ही है इसका डिस्प्ले, जो बहुत अच्छे लुक के साथ आता है और कलर्स में बहुत अच्छे आते हैं। HD का मज़ा आप फुल आराम से ले सकते हो इसमें। वीडियोस वगैरह गेमिंग करना चाहते हो, इसके अंदर कलर्स बहुत अच्छे देखने को मिल जाएंगे। बात की जाए इसकी प्राइसिंग के बारे में, प्राइसिंग इसकी मार्केट में ऑलमोस्ट रखी गई है 6,500 से लेके 7,000 रुपये तक आपको मिल सकता है। इतना सस्ता, लेकिन मज़ा ज़्यादा आता है इसमें। चलिए आगे बढ़ते हैं। यहाँ पे जो मैं आपको मदरबोर्ड सजेस्ट करूँगा, MSI का उनका H610 मदरबोर्ड, जो 12 जनरेशन और 13 जनरेशन सपोर्ट करता है। इसके अंदर आपको M.2 SSD का स्लॉट देखने को मिल जाएगा। 2 रैम स्लॉट के साथ आता है, यानी कि आप 16 GB की रैम आप इसके ऊपर आराम से चला पाओगे, कोई दिक्कत की बात नहीं होने वाली है। HDMI पोर्ट, VGA पोर्ट, USB पोर्ट सब पोर्ट दिए हुए हैं। हाँ, वो भी पोर्ट है जो आप सोच रहे हो अपने दिमाग के अंदर, वो भी पोर्ट है, वो भी डाल सकते हो और वो भी यूज़ कर सकते हो, ठीक है। बात की जाए इसकी प्राइसिंग के बारे में, प्राइसिंग इसके ऑलमोस्ट मार्केट में रखेगी है 6,500 से लेकर 7,000 रुपये तक आपको ये वाला मिल सकता है, जो लुक वाइज बहुत अच्छा है। ब्लैक कलर का है तो थोड़ी फीलिंग भी आती है। बढ़ते हैं आगे। रैम यहाँ पे जो मैं आपको बताने वाला हूँ, कुर्सर कंपनी की तरफ से होंगी 16 GB की रैम। यहाँ पे मैं आपको रिकमेंड करूँगा अपने सिस्टम के ऊपर। एटलीस्ट 16 GB की रैम आप यूज़ करोगे तो आपका एडिटिंग का काम, जो आप वीडियो देखोगे फुल HD में फील के साथ, वो स्मूथ चलने का काम, और गेमिंग करना चाहते हो GTA 5 वैलोरेंट, वो भी स्मूथ खिला देगा। एटलीस्ट आपको 16 GB की रैम तो चाहिए होगी, तो यहाँ पे मैं आपको रिकमेंड करूँगा 16 GB की रैम, जो 32 मेगाहर्ट्ज़ के ऊपर काम करती है कुर्सर कंपनी की तरफ से, जो मार्केट में इसकी बहुत अच्छी प्राइसिंग है। कुछ आपको 3,200 से लेकर 3,300 रुपये तक देखने को मिल जाएगी। माँ कसम प्राइसिंग बहुत अच्छी है। क्या सोचते हो आप? चलो बढ़ते आगे। दोस्तों बात की जाए अभी SSD के बारे में, M.2 SSD के बारे में। मदरबोर्ड का स्लॉट खाली है तो मैं उसके अंदर डाल दूंगा SSD 240 GB की, हाल फिलहाल आपके लिए मोर देन इनफ होने वाली है। WDA कंपनी भी बहुत बढ़िया है, ठीक है, और आपको बहुत अच्छा एक्सपीरियंस देखने को मिल जाएगा। फास्ट ब्राउजिंग वगैरह कर सकते हो। हाँ, वो भी वेबसाइट बहुत जल्दी खुल जाएगी आपकी, जो आपको देखने में बहुत आनंद मिलेगा और फटाफट लोड होगा। बात की जाए इसकी प्राइसिंग के बारे में, प्राइसिंग इसके अराउंड मार्केट के अंदर 2,000 रुपये में है। 2,000 रुपये में आपको इतना फास्ट काम बहुत अच्छी तरीके से करा सकती है वाली SSD, जो आपको बहुत मज़ा आएगा। यहाँ पे बात की जाए पावर सप्लाई के बारे में,
पावर कैसे दोगे पीसी को, तो यहाँ पे मैं आपको रिकमेंड करूँगा पावर सप्लाई, जो वन ऑफ द बेस्ट, मेरे को चीपेस्ट पावर सप्लाई लगता है और इसका परफॉर्मेंस बहुत अच्छा है। एंटी स्पोर्ट का 500 वाट का पावर सप्लाई यहाँ पे मैं आपको सजेस्ट करूँगा। ये भी 2000 का मिलता है मार्केट के अंदर, ये भी बहुत अच्छा होने वाला है। तो बढ़ते हैं आगे। ये सब चीज़ तो हम लोग ने अभी ले ली, अब हम लोग डालेंगे कहाँ? इसके लिए हमको लेना पड़ेगा एक अच्छा खासा कैबिनेट। तो कैबिनेट यहाँ पे मैं आपको जो रिकमेंड करने वाला हूँ, ये वाला, जो बहुत यानी वन ऑफ द बेस्ट कैबिनेट मेरे को लगता है, जिस प्राइसिंग में आता है पूरी आपको फीलिंग देगा जब आप अपने सेटअप के ऊपर रखोगे। 8GB से भरपूर कैबिनेट होने वाला है और इसकी जो मार्केट में प्राइसिंग है 2800 से लेकर 3000 रुपये तक आपको देखने को मिल जाएगी। 3000 रुपये में इतनी अच्छी लुक, ऊपर से 8GB की लाइटिंग, बहुत अच्छी प्राइसिंग है और बहुत अच्छा लुक और बहुत सेक्सी भी दिखता है जब अपने सेटअप के ऊपर रखोगे। अभी बात कीजिए आखिरी लास्ट कंपोनेंट के बारे में, कीबोर्ड और माउस के बारे में। कीबोर्ड माउस यहाँ पे मैं आपको बहुत सारे रिकमेंड कर सकता हूँ, जैसे कि पर्सनली मैं अपने पीसी के बिल्ड के अंदर यूज़ करता हूँ लाइवटेक का। मैंने 900 रुपये में लिया था, आपके पास बहुत सारे अवेलेबल है मार्केट के अंदर। अमेज़ोन पे सर्च कर लेना कीबोर्ड माउस कॉम्बो, 800 से स्टार्टिंग हो जाती है, लेकिन 1500 रुपये तक आपको बहुत अच्छे खासे कॉम्बो देखने को मिल जाएंगे। उसमें से जो पसंद हो उस वाली को ऑर्डर कर लेना, मतलब मीन्स उसको ऑर्डर कर लेना, आपको बहुत अच्छा एक्सपीरियंस करा देगी और सस्ते में अच्छा काम भी हो जाएगा और आपके साथ वो लाइफ टाइम भी रहेगा। कीबोर्ड माउस आपके साथ लाइफ टाइम भी रहेगा। मिलता है, और आपको थोड़ा भी वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ लाइक कर देना, सब्सक्राइब कर देना इस चैनल को, और ऐसे वीडियो आते रहेंगे। बहुत जल्दी एक न्यू वीडियो के साथ मिलूंगा, तब तक के लिए ये टेल देम गुड बाय। ऑलवेज सीखे रास्तों पर नहीं पढ़ना फीका। दोस्तों कुछ भी बात करनी है मेरे से बात करनी है, इंस्टा पे नीचे आईडी मेरी देखने को मिल जाएगी, जाके मेरे साथ पहले फॉलो करना है यार, आप फॉलो नहीं करते हो ठीक है, पहले मेरे को फॉलो कर देना, और बात करनी है तो मेरे को डायरेक्ट कॉल भी कर सकते हो, नीचे कमेंट भी कर सकते हो ठीक है। और आज का वीडियो कैसा लगा ये भी मेरे को प्लीज़ ज़रूर बताना। नहीं अच्छा लगा तो बेझिझक बोल देना कि मनीष भाई आपने वीडियो बिल्कुल भी अच्छा नहीं बनाया है और थोड़ा कुछ एक्स्ट्रा कीजिए, तो हम थोड़ी और मेहनत करेंगे, थोड़ा करेंगे ठीक है, समझ सकते हो आप। बहुत जल्दी एक न्यू वीडियो के साथ मिलूंगा, तब तक के लिए टेल देम गुड बाय। ऑलवेज फीका रास्तों पर नहीं पढ़ना फीका। बाय बाय दोस्तों।